मुजफ्फरपुर में एक अनोखी किस्म का जानवर देखा गया जिसकी पहचान होना मुश्किल है और माना जा रहा है कि आज तक इस तरह के जानवर को किसी ने नहीं देखा। मुजफ्फरपुर के भगवानपुर चौक के निकट इस जानवर को देखा गया है। बताया जा रहा है कि ये जीव मंगलवार की देर रात एक दुकान में घुस गया था, जिसे बुधवार की सुबह दुकान खोलने के बाद देखा गया। ऐसे अपरिचित जीव को देखने के लिए दुकान के बाहर लोगों की भीड़ जमा हो गई और इलाके में इसकी चर्चा तेज हो गई। स्थानीय लोगों के द्वारा इसकी सूचना वन विभाग को दी गई। इस जानवर को पकड़ने के दौरान सभी के पसीने छूट गए। हालांकि अभी इस जानवर की पहचान नहीं हो पाई है, तो अनुमान ये लगाया जा रहा है कि ये कोई जंगली जानवर हो सकता है जो भटककर यहाँ तक पहुँचा होगा। वहीं वन विभाग ने जानवर को अपने संरक्षण में ले लिया है और जानवर पूरी तरह से सुरक्षित है। निकालो ना। किस प्रकार के जानवर मिलने की सूचना थी, क्या कुछ था पूरा प्रकरण? ये शाम में अचानक घुसा तो हम लोग रात में निकालने का पूरा प्रयास किए हैं, लेकिन निकल नहीं पाया। हम लोग को डर भी लगा तो रात में हम लोग छोड़ दिए, शटर बंद कर दिए। आज मॉर्निंग में पहले खुद से बहुत मशक्कत किया, 2.5-3 घंटा तक। जब उपाय नहीं हुआ तब फिर वन विभाग को सूचना करी, फिर वहाँ से रेस्क्यू की टीम आई, फिर वो उनको भी 1 घंटे के आसपास ये काम करना पड़ा है। उसके बाद ये निकला, मशक्कत से निकला, बड़ी मशक्कत। कैसा जानवर? वैसे इसको अभी तक वन विभाग भी लोग देख रहे हैं, अज्ञात ही बता रही है। ये मतलब ये हमला करने का प्रयास कर रहे हैं। हाँ, जब पकड़ने का प्रयास कर रहे थे तो अटैक करने का भी प्रयास वो कर रहा था। क्या परिचय दुकानदार हुए है। भगवानपुर में क्या कुछ सूचना मिली थी? जी हाँ, ये भगवानपुर में कामाख्या हार्डवेयर के द्वारा जो है सूचना मिली गई थी कि इनके यहाँ कोई विचित्र जो है सो प्राणी है, जंगली जीव है। जानकारी के बाद जो है सो हम लोग वहाँ से दलबल के साथ पूरा मुजफ्फरपुर अंचल का रेस्क्यू टीम आकर के अभी रेस्क्यू किए हैं। ये जानवर पकड़ में आ गया है, ये जानवर सुरक्षित है। अब यहाँ से हम लोग इसको मशक्कत का सामना करना पड़ा था रेस्क्यू में? देखिए, कोई भी जंगली जीव होता है वो अपना बचाव का प्रयास करता है। हो सकता है इस बीच में कोई खतरा भी हो, किसी के ऊपर छूटेगा तो अटैक करेगा। हर आदमी को जानवर से डर तो लगता ही है ना। तो इसमें देखना है कि आम लोगों को किसी तरह की कोई नुकसानी ना हो, कोई जख्म नहीं। क्या लगता है कि जानवर शहरी क्षेत्र में कहां से आ गया होगा? इसके लिए तो जानकारी करना पड़ेगा कि कहाँ से आया, ये तो जानकारी करने का विषय है। सकुशल है? अभी सकुशल है। क्या परिचय हुआ? मेरा नाम रजनीश कुमार हुआ, मुजफ्फरपुर अंचल रेस्क्यू टीम।